मैं हूं सोमो। आज आप लोगों को दिखाएंगे एम्ब्रेन पावर बैंक का अनबॉक्सिंग। चलिए देखते हैं। 2200 mAh का ये पावर बैंक है। आप देख सकते हैं पीछे में सब कुछ दिया हुआ है, कितना एम्पियर, कितना वाटेज, कितना वोल्टेज, सब कुछ दिया हुआ है। चलिए देखते हैं इसको ओपन करने के बाद। बहुत ही छोटा और क्यूट पावर बैंक है। इसके साथ एक USB केबल भी दिया हुआ है ओनली चार्जिंग के लिए। ये है पावर बैंक और ये वारंटी पेपर, 1 साल का वारंटी पेपर है। आप देख सकते हैं सब कुछ दिया हुआ है, कैसे क्या क्या करना चाहिए। देखते हैं चार्ज होता है कि नहीं। इस पावर बैंक का लुक बहुत ही अट्रैक्टिव है, छोटा सा क्यूट सा, कैरी करने के लिए परफेक्ट है। अब इसको मोबाइल के साथ कनेक्शन करके देखेंगे चार्ज होता है नहीं। देखते हैं। आप देख सकते हैं चार्ज हो रहा है। पावर बैंक एक बार फुल चार्ज रहने से मोबाइल एक बार फुल चार्ज हो जाता है। और आप देख सकते हैं चार्ज होने के टाइम पे ब्लू कलर का लाइट इंडिकेट कर रहा है पावर बैंक में। इसको चार्जिंग करेंगे, पावर बैंक को चार्जिंग करेंगे। आप देख सकते हैं इसको कनेक्ट करने के बाद ये पावर बैंक चार्जिंग टाइम में रेड कलर का इंडिकेट कर रहा है। देखने में बहुत ही कूल है। आप देख सकते हैं चार्ज हो रहा है फिर से।